नमस्कार दोस्तों, मौसम बदलते ही सर्दी खांसी की समस्या हो सकती है। बरसात में बार बार भीगने से तो सर्दियों में ठंड की वजह से सर्दी खांसी, जुकाम, गले में दर्द और कफ जमा होने जैसी परेशानियां बहुत कॉमन हैं। लेकिन ये सारी समस्याएं गर्मियों में भी हो सकती हैं। जी हाँ, गर्मियों में भी सर्दी जुकाम की परेशानी कई लोगों को होती है। गर्मियों में होने वाला जुकाम अधिक परेशानी भरा होता है क्योंकि यह समस्या कई दिनों तक रहती है। साथ ही खांसी और जुकाम की वजह से लोगों को सिर में दर्द और चिड़चिड़ापन भी बहुत अधिक महसूस होती है। गर्मियों की इस परेशानी भरी सर्दी खांसी से राहत पाने के लिए आप घर में मौजूद चीजों से तैयार कुछ नुस्खे आजमा सकते हैं। दादी नानी के ये नुस्खे आपको सर्दी खांसी से आराम दिलाएंगे। नंबर 1, गर्म दूध के साथ शहद का करें सेवन। दूध में थोड़ा सा शहद मिलाकर पीने से भी सर्दी खांसी की समस्या से आराम मिलता है। शहद के एंटीबैक्टीरियल गुण वायरस और बैक्टीरिया को खत्म कर आराम दिलाते हैं। नंबर 2, हल्दी वाला दूध। यह नुस्खा घर घर में कभी ना कभी इस्तेमाल होता ही है। गर्मियों में भी सर्दी जुकाम होने पर आप हल्दी वाला दूध ट्राई कर सकते हैं। हल्दी में पाया जाने वाला करक्यूमिन एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। हल्दी वाला दूध पीने से आपको सर्दी खांसी की परेशानी से आराम मिल सकता है। नंबर 3, शहद और काली मिर्च खाएं। गर्मियों में होने वाली सर्दी जुकाम और गले में दर्द की समस्या से आराम पाने के लिए आप काली मिर्च में शहद मिलाकर खाएं। इससे गले को दर्द से आराम मिलेगा और जुकाम के लक्षण भी कम होंगे। काली मिर्च में एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व पाए जाते हैं, वहीं शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो बैक्टीरिया को खत्म करते हैं और आपको आराम दिलाते हैं।